हाय गाइज, ये ड्यूरोफिक्स का RV334 12 वोल्ट डीसी ड्रिल मशीन है। इससे आप कोई भी पेज को कस सकते हैं और खोल सकते हैं। इसमें एक प्यारा सा लाइट दिया जाता है जिसकी मदद से आप किसी भी नट या पेज को जब ओपन करें या खोलें तो उसको अच्छे से देख सके। तो इसमें ये सब खासियत है। इसके अलावा आप चाहें तो इसमें इसका टूल चेंज करके दूसरे पेज भी खोल सकते हैं, नट बाल्टू भी खोल सकते हैं, इसमें रिवर्स कर सकते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं। ये 12 वोल्ट डीसी से चलता है और अच्छा बैकअप देता है। आई होप कि वीडियो समझ में आया होगा। थैंक यू।